আপনারা দেখছেন চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভি সর্বদা সবার পাশে সবার মাঝে আইনশৃঙ্খলার এই ধরনের বিবৃতি কার্য তো ছেলে বলানোর গল্প পশ্চিমবঙ্গের মানুষকে কি মূর্খ মনে করেছেন গ্রাম থেকে শহরের মানুষ জানেন কিভাবে সিভিক ভলেন্টিয়ার্স এর দৌরাত্ম চলেছে কিভাবে তারা তৃণমূল কংগ্রেসের হয়ে নির্বাচন থেকে শুরু করে জীবনের প্রত্যেকটা ঘটনায় তারা যুক্ত হয়ে যাচ্ছে চরম দখলদারি চলেছে সিভিক দিয়ে বহু জায়গায় আইসি ওসিরা পর্যন্ত আমাদেরকে গোপনে তারা তাদের অসহায়তার কথা জানাচ্ছে অনিয়ন্ত্রিত একটা ফৌজ বানিয়ে দিয়েছে তারা পয়সা তুলছে পুলিশের মতো বিভিন্ন জায়গায় কিছু পুলিশ তারের সঙ্গে যুক্ত হয়েছে পুলিশ জানে এরা সমস্ত পলিটিক্যাল অ্যাপয়েন্ট কিছু করা যাবে না কেউ বেশি টাকা পেয়ে আনন্দ ফুর্তিতে মদ খাচ্ছে আর কেউ ওই সামান্য আট হাজার টাকা পেয়ে সংসার চলনে দুঃখে মদ খাচ্ছে

बोला जा रहा है कि किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव मीटिंग का लाइव स्ट्रीमिंग नहीं हो सकते लेकिन ये रास्ता दिखाया कौन खुद मुख्यमंत्री हर महीना किसी न किसी जिला पे जा करके चीफ सेक्रेटरी डीआईजी को बैठा कर उसके बगल में और उस, उसी का सामने जिला कलेक्टरेट, जिला एसपी जो है उसका आलोचना करते हैं खुलेआम पॉलिटिकल बातें करते हैं उन, उनका यही कहना है कि हम हमारा जो है एकदम सामने है जनता के सामने आंखों में आंखें मिलाकर हम बातें करते हैं तो आज क्यों डर गई उन्होंने ये लाइव स्ट्रीमिंग से आज जो स्थिति पैदा हो गया आज सीनियर डॉक्टर्स भी बोल रहे हैं अगर कोई भी स्ट्रीम एक्शन जूनियर डॉक्टर्स के ऊपर लिया जाए तो हम लोग भी पेंट डाउन कर देंगे पूरा स्वास्थ्य परिषेवा का है जो स्वास्थ्य व्यवस्था है वो चरमरा जाएगा इसके लिए उत्तरदायी कौन है खुद मुख्यमंत्री स्वास्थ्य मंत्री है और गृह मंत्री भी है तो इसको दायित्व तो उनको लेना पड़ेगा ऐसे किसी राज्य चल नहीं सकते हैं। हम लोग विश्वास करते हैं कि एक सोचे समझे नाटक है जनता ये नाटक समझते हैं और तृणमूल की विसर्जन की सिवा पश्चिम बंगाल में कोई सुधार आना संभव नहीं है और उसी का तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं कि हमारा दाबी एक दफा एक कि किसी भी हालत से हम लोग तृणमूल का नाम का जो পশ্চিমবঙ্গাল জনতা মুক্তি আজ এ পর্যন্ত সঙ্গে রাখুন চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভি দেখতে থাকুন সব জেলার সব খবর সবার আগে চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভির পর্দায় নমস্কার